मन्माथ श्री जगन्नाथ मद्गुरु श्री जगद्गुरु मदात्मा सर्वभूतात्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। श्रोता बंधु यधम प्रशांत श्री जगन्नाथ महात्मा प्रचारक सहस्र कोटि प्रणाम। आपण माने श्रीमद् भागवत गीतांजलि स्टूडियो माध्यम रे 287 दिवस धरी श्रवण कले। आज हूँ 288 दिवस दशम स्कंद अष्टास्तितितम अध्याय नाम संकीर्तन। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। जगन्नाथ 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 पाही माम जगन्नाथ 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 रक्ष माम। श्रीमद् भागवत दशम स्कंद अष्टाशीतितम अध्याय कुरुक्षेत्र रे श्रीकृष्ण सहित गोप गोपींक मिलन। शुक उवाच प्रेम आनंदे मुनिवर बोलती शुण कुरुबीर धरणी भारा निवारण अनादि परम कारण अनंत तुले नर हरि मनुष्य रूपे अवतरी आनंदे द्वारावती पूरे विहरे नर कलेवरे ज्योतिष विद्या अनुमाने विचारी ऋषि वचने ज्योतिषे कृष्ण पासे जाई कहिले सिरे कर देई भोनाथ शुण सावधाने मकर पंचदश दिने तृतीय मुहूर्त प्रवेशे सिंहिका सुतर विग्रासे दिवसे प्रकाशी बनीसी प्रलय काल प्राय दिशी हेमंते दैवज्ञवाणी गोविंद सावधाने शुणी घोषण देले निज पूरे तीर्थग मन अनुसारे त्रेतया जुगे भृगुराम राजाकु वही घोर तम निगवि जय परशुपाणी राजाकु कुरुक्षेत्रे आणी कोपेछे दिले तांक मुंड रुधिरे करी सात कुंड रुधिर कुंडे स्नान करी पिताकु तर्पणे उधरी तेणु हो इला तीर्थ कल्प स्नानेह रई सर्व पाप एमते जने राम तीर्थे स्नान दान जे झामते करंती निगम व्यवहार एवे हो शुण कुरुवीर भारत भूमि प्रजा जेते पुत्र कलत्र धन जूते राजा प रजा नर नारी संचपी केता कही पारी एमते चारि दुगु जेते प्रवेश हेले कुरुक्षेत्रे ज्ञान अज्ञाने पाप जेते स्नाने खंडिबे राहुग्रस्ते सुतीर्थे स्नान दान फले पापु तरीबे पुण्य बले एते भी चारि पुण्य ध्यायी मिलिले कुरुक्षेत्रे जाई गोविंद नंदी घोषरथे बसी चलिले राजपथे श्रीकृष्ण जानते कुरुक्षेत्रे सज होइले ज्ञान्ति गोत्रे देवकी वसुदेव घेनी कृष्णर जेतक कामिनी प्रद्युन साम्ब कृष्ण सुते शुक सारण रसहिते कृतव माजे अनिरुद्ध पुरर खमती जेते जोधम उग्रेश नर जेते बल सज हो इले काम पाड़म एमते गले जदुजूथे आरोही अश्व गजरथे निज कामिनी घेनी साथे गमिले कुरुक्षेत्र पथे इंद्रर संगे देव वृंदे जेमते गमंती आनंदे गगने ग्रस्त दिवाकर दिवसे दिशिला अंधार गगने देखिर विग्रास सकले होइले हरस हेमंते राहुग्रास काले राजा पर राजा पुण्य जले करंती स्नान दान विधि वेद वचने जे प्रसिद्धि गोविंद उपवास छले हरसे पशितीर्थ जले विप्रंकु बरी भगवान देले सवश्चादेनु दान विविध अलंकार भरी कोटिए धेनु दान करी अर्णसु वर्ण वस्त्र दान
आनंद मने भगवान विविध मते दान दे तीरे व शिले कृष्ण जाई जादव भोज से ही मते स्नान कले जथोचिते भोजन सारी संग मेले बसिले नाना वृक्ष तले देवकी देवी वसुदेव बसिले राम पद्मनाभ यादि कही मुकेते कृष्णर पत्नी सुत जेते वृक्षक मूले विराजती गगने जेने तारा पंती हेमंते राम ह्रद तटे राम गोविंदर निकटे कृष्णर दर्शने आनंद आसी मिले बंधुवृंद मत्स्य उन्नर कोशल विदर्भ आदि कुरुबल सुंजय कम्बोज कैकय अनर्त कुंती मद्र राय कही एक एक केते केरल आदि राजा जेते सुहृद बंधु मित्र जन अपरे अनेक राजन नंदज सदादि करी गोपरे जेते नर नारी गोपीए कृष्ण रूप देखी अश्रुगल अईबे नियाखि फुटिला पद्म प्राय नेत्रे नीलकुम तल हृदय गात्रे कियोबा देवा पटांतर जहार मिले दामोदर लोचने करी मने ध्यान अंतरे कले आलिंगन फुलके अंगे रोमराजी प्रेमवा नंदे चक्षु बुजी कंठकुंठित मंजुवाणी ता देखी कृष्णर तरुणी सुहृद भावे एक मेले करमती जणे जणे कोले मुखे भी स्मित मंद हासे दृढ़े जन त्रित स्नेह पासे निविड़े कुंकुमले पनम भावेल गाई स्तने स्तनम भुजे कमती कोले कोलम अश्रुपु रित बेनी डोलम कृष्ण का मिनी गोपनारी स्नेह भाव मने धरी कहंती कृष्ण कथा मानम सुमरी करमती रोदनम गोपिंकी बोधि कृष्ण नारी कथा प्रबंधे मन हरी समस्ते होइले हरस कृष्णर भाव मधुरस एही प्रकारे बधु जने जे विधि जथा अनुमाने आशीष वचने करमती कूल कुशूल पचारती एक आर के बही बथा आनंद कहे कृष्ण कथा कृष्ण भक्ति हृदय घेनी मिलिले पांडव जननी भ्रात भगिनी जन मध्ये पुत्र पौत्र अनुबंधे पिता जननी मुख चाह मातृकामिनी मध्ये थाई अनाई गोविंद श्रीमुख छाड़ा कष्ट दुख शोक वसुदेवर मुख चाह बोलई शोक बर होई कुंती वाच हे भ्रात हे मोहर जन्म मनुष्य मध्ये हीन कर्म जेते आ पत मोते होई मोत हूँ आन के बासही तेड़े आ पते न सुमरम अभागी जीवन मोहरम सुहृद ज्ञानी पुत्र भाई पिता ज ननी जार थाई आपदे न करमती चिंता ताहाकू बामटी विधाता एमंत कर्म मोर भाव ता शुणी बोले वसुदेव शुण गो मातम वचन आम्हको न कर निंदन देख संसारे जेते लोक ईश्वर क्रीड़ार कंदुक ईश्वर यंत्र मध्ये पड़ी कार्यकारणे पथ उड़ी ईश्वर आज्ञा अनुमते प्राणी भाजती नाना पथे कंस प्रतापे आम्भे तापी मिलिलु वन देश व्यापी पुणी मिलिलु निज देशे ए सर्व ईश्वर आदेशे कहती वसुदेव स्नेहे संसार बंध माया मोहे शुणी प्रबोध पंडुराणी भाव वचने हेला तुनि कहती व्यासंक नंदन श्री वासुदेव उग्रसेन जादवे मान गौरवे पूजिले नृपति की भावे राजाए कृष्ण दर्शने हरसे पूजिले सुमने शुण भी राट सुता सुत
गोविंद समीपे आगत जाह्नवी सुत द्रोण गुरु अंबिका पुत्र महामेरु गांधारी घेनी पुत्र सत द्रौपदी तुले पंडुसूत शकुनी संचय विदुर आदि जेते नृपवर विराट तुले कुंती भोज भीष्मक नग्न जित राज द्रुपद पुरु जित बेनी शल्य जे दुष्ट केतु घेनी काशीनु पति दम घोष विशाला मिथिलार ईस मद्रक कैकेय भानु संगे नृपति जुधामन्यु सुशर्मा वाल्मीकर मेले मिलिले युधिष्ठिर तुले षोड़श सहस्र सते नारी अष्ट अधिक आदि करी देखि विस्मय नृपगणे नमिले कृष्णक चरणे राम गोविंद तो समने राजाकु बसाई आसने नाना प्रकारे पूजा विधि पूजिले व्यवहार प्रसिद्धि आनंदे सर्वानुपवर जदुंकु बोलती मधुरम एवज पति तुम्भ जन्म संसार मध्य बड़ धन्यम जे हरि जोगी की दुर्लभ तुमको होइले सुलभम दृष्टिगोचर कृष्ण देखी निर्मल कलचर्म आखी जारवि श्रुति श्रुति स्मृत पवित्र कर जगत पादऊ दक सुरधुनी पवित्र करे पुरतीनी सकल शास्त्र जार बाणी जगत तरे जहा शुणी काल नले ए धरणी भावेऊ जित प्राय मणि जहार चरण स्पर से जीवन पाई भारानासे एमंत प्रभु महाबाहु आम्भंकु चौ वर्ग देऊ से हरि नित्य तुम्भ पासे नरक पथ गृह वासे तार दर्शन हास्य रस अनुगमन परियास जोनि सम्बन्धे पिंड दान नाना सम्बन्धे अनुध्यान यह पाइल तपदाही स्वर्गाप वर्गे वाछा ना हेमंते राजा वचन शुणीह रस उग्रसेन कहती व्यासंकर बलाम नंद जे कुरुक्षेत्रे तिलाम निज गोकूल संगतरे मिला श्रीकृष्ण छामुरे संकट साजिना नामते अनेक प्रजा संगते नंद को देखी जदुगण आसन तेजिले तक्षण पिंड जे सने प्राण पाई उठिया नंदे संबासई चित्त रसन कातरे हृदय भिड़ती स्नेह बरे आनंदे उठी वसुदेव नंदर मित्र प्रिय भाव आनंदे आलिंगन करी मेनिलो चनु बहे बारी कंसर कृत क्लेश जेते सर्वसु मरी शोक चीते कृष्ण को घेनी रात्र काले जेमते थोइला गोकूले ताहासु मरी अति स्नेह चित्त जड़ित माया मोहे पासे जे थिले राम हरि नंद जो सदा पाद धरी नमिले अति सुख भोले बसिले बेनी जन कोले हृदरे करी आलिंगन बदनु नस्पुरे वचन जशोदा बेनी बुजे धरी हृदय लगाई न रहरी प्राण हु अति स्नेह बरी निविड़े आलिंगन करी परमानंद लभि सुख बेगे हुड़िला मन दुख नंद राम को करी कोल नयनु बहे अश्रु जल हृदय निरपी दिव्य ज्ञान छाड़िला दुख शोक मान देवकी रोहिणी आनंदे भावे लगाई हृदय हृदय निर्भरे आलिंगन करी मित्र स्वभावे ब्रजेश्वरी विपद काले मित्र गुण शोकेशु मरी पुण पुण बोलती जशोदा को चाह किस उपमा देवी मुही इंद्र संपद सुख बुंजी के पारु तुम्ह ऋण सुझी बेनी बाक तुम्भ घरे प्राण पो सिले कंस डरे राम गो बिंद भाई बेनी तुम्हे जे पियर जननी पालिल पुत्र हूँ अदिके
तुम्भे जे धन्य वेनी लोके पोषिल पुत्र भाव घेनी अंध जे सने चक्षु वेनी कियार संसार व्यवहार तुम्हर नाही परापर एमते जशोदार तुले देवकी रोहिणी बसिले शुण राजन चूड़ामणि आनंदे गोपर तरुणी दुष्ट को देखी सुख बोले निरोपी नयने निश्चले लजाऊ पेखी गोपी बृंद चिरद रसने आनंद कृष्णर वदन देखती चक्षुनी मिसेन चाड़ती चाहती कृष्ण सर्वांग अग्निकी जेसने पतंग कृष्णर रूप प्रिय भावे हृदय भरिले दृष्टि मार्गे आनंद रूप भगवान अंतरे कले आलिंगन लभिले निज प्रिय भाव जे हरि जोगी की दुर्लभ गोपींक भाव देखी हरि अनंत माया जोग करी कही न देखे रूप डोले मिलिले गोपींकर मेले पचारि गोपींक कुशल करमती जणे जणे कोल बोलती जगत मोहन कोमल गभीर वचन शुण गो सखी जने मोर मुजेर हिली मधुपुर कईली निज कर्म आसे महारानी बारण विश्वासे अनेक दिनु नाही देखा मुही तुम भर निज सखा ईश्वर मायारे संसार संजोग विजोग व्यवहार पवन जेने मेघमाला धरणी रेणु तृण तुलाम करई संजोग विजोग एमंत ईश्वर रोग मोहरे भाव जे करती मोत हूँ भिन्न से नुहंती तुम्बर भाग्य ये संसारे भावे भजिले मो पयरे मुहिष कल प्राणी कर भावरी भितर बाहर करई सृष्टि आदिअंत जेने जड़ित पंचभूत उभय महिमा मोहर ज्ञानी जनकु आगचर एमते प्रभु भगवान गोपींकी कही तत्व ज्ञान गोपीए कृष्णर वचन शुणी पाइले दिव्य ज्ञान निर्लभ कृष्ण रूप चाह बोलती सिरे कर दे भोनाथ शुण पद्मनाभ लभिलु तो चरण भाव तोर चरण हे अनंत जोगींक हृदय पद्मे स्थित अज्ञान मायार प्रभद भोनाथ तोर पद्मपाद संसार अंधकार कूपे प्राणी जंत्रित तिनी तापे तो पद्म पाद चक्र पाणी ताहांक तरीवानी शुणी गोपीए कृष्ण पाद धरी बोलती तरिलु मुरारी आम्भर तो चरणे मन एवर देवनारायण एमंत गोपींक वचन शुणी संतोष भगवान हसी बोलती दामोदर पूर्व हूँ देवर तुम्भर मो चरणे मन निश्चय पाइब मोर स्थान एमंते गोपींकी निस्तारी निज वासने भी जे करी से हरि चरण कमले मो मन रहु ध्यान बले सुजने चिंत दृढ़ मने गोपींक प्राय शुद्ध ध्यान पाइब परम कारण तारिबे प्रभु नारायण गोपींक प्राय भाव ध्यायी सकल कर्मे भाव ग्राही पाइन पाई कली आस बोलई जगन्नाथ दास पाइन पाई कली आस बोलई जगन्नाथ दास इति श्रीमद्भागवते महापुराणे परमहंसा संहितायां दशम स्कंदे उत्तरार्धे वृष्टि गोप संगम नाम अष्टाशीतितमोध्याय। श्रोताबंधु श्रीमद्भागवत दशम स्कंद 89वां अध्याय श्रवण पूर्वरु एठारे नै जीवा विरति। जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ।